Dear student, I am going to start here numerical of the third chapter, that is current electricity, which is written with 3.1, 3.2 and all. So let me see the first questions. I think it's very simple. Is it clear? Just write down the question number one. So you can see, right, 3.1, you can see the 3.1, internal resistance, potential, battery. By using the Ohm's law, we can easily indicate or we can easily find the value of the current, right? There is nothing to show you. Is it clear? Okay. Now, let me show you. Now, note down the question number 3.2, everybody. It's very simple, right? Now, you can see in the 3.2, right? Internal resistance is given to you. EMF is given to you. Potential difference they have asked. And you know the meaning of potential difference is how much potential difference in the external resistance. Potential difference hamesha external resistance mein hoga. Am I right? Okay, this is a resistance external, this is internal, current is supplied on it is 0.5. This is the given questions, right? Now, according to these questions, ab hum kya nikalenge? Pehle to total resistance nikalte hain. Because Ohm's law mein jab hum use karte hain, to total पोटेंशियल, टोटल रेजिस्टेंस और टोटल करंट होता है सर्किट का, ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है? ऑलवेज यूज टोटल, टोटल एंड टोटल. सो हियर इन द टोटल रेजिस्टेंस वी गॉट इट आर प्लस स्मॉल आर, वेयर स्मॉल आर क्या है तुम्हारा? स्मॉल आर इज नथिंग, स्मॉल आर इज हाउ मच इट इज गिवन, 3. तो मैं लिख देता हूँ आर प्लस 3, क्लियर? नाउ लेट मी यूज हियर. सो आर टी इज इक्वल टू ई बाई आई. E कितना है 10, I कितना 0.5, so already I got it here 20 ohm as a resistance. Sorry, total resistance, clear? Now, R plus R3 is equal to what? 20, okay. Now, so अगर ये 20 है तो 3 इधर चला गया तो 17 हो गया. In this way, I can find the external resistance. Come on it. This relation already you know that. ये relation तुम्हारा क्या है? As we know, पोटेंशियल डिफरेंस. अगर तुम्हारा बैटरी का 10 वोल्ट है तो यहाँ पे भी पोटेंशियल ड्रॉप करेगा, यहाँ पे भी ड्रॉप करेगा. ड्रॉप का मतलब पोटेंशियल डिफरेंस होता है. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 1 वोल्ट कर रहा है तो डेफिनेटली यहाँ 9 वोल्ट होगा. सो दिस 9 वोल्ट इज नोन एज द पोटेंशियल डिफरेंस. ओके, सो टू फाइंड दिस पोटेंशियल डिफरेंस हमने भी वही लिखा है. देखो यहाँ 1 और ये 9, 9 प्लस 1, तो ये पोटेंशियल हो गया आई एन आर और ये 10 हो गया तुम्हारा. सो 10 में से अगर 1 माइनस होगा तो 9 मिलेगा. कुछ ऐसे एग्जाम्पल दिया मैंने इसमें. बट हियर टू फाइंड आउट दिस, ईएमएफ इज गिवन टू यू एज 10, करंट तुमको दे रखा है 0.5, इंटरनल रेजिस्टेंस वो भी ले रखा है तुम्हारा 3, तो 5 3 15 मींस 1.5, तो 10 माइनस 1.5 इज 8.5. सो इन दिस वे आई कैन फाइंड द पोटेंशियल डिफरेंस एंड द एक्सटर्नल रेजिस्टेंस. इज इट राइट? थैंक यू. डियर स्टूडेंट, नाउ यू जस्ट कॉपी 3.3, पॉज करके देख लेना. Now in the question number 3.3, you can see this is a circuit also I have drawn. There are two options. पहले तो बोला कि total resistance निकालो. So we know that if they all are in series and it is given in series, तो if it is given in series, the total you know how to add, है ना? Series में हम लोग क्या करते हैं? Add करते हैं. R1 plus R2 plus R3. But you know series combination in capacitance कुछ अलग है. 1 by total R equal to 1 by R1, sorry. I'm talking about capacitance. So 1 by C is equal to 1 by C1 plus 1 by C2, you know, series ke liye. But here it is a resistance, so resistance are always add in R1 plus R2 plus R3. Is it clear? Okay. Now this is the first one. Second one mein bol raha hai, we find the potential difference on each. So dimag mein thoda lagao ki potential ke liye mere paas ek hi ohms law hai, V equal to R I. Teen variables kahin na kahin hona chahiye. To agar yahan resistance hai और मेरे को पोटेंशियल निकालना है तो करंट चाहिए, और तीनों सीरीज में है तो करंट सीरीज में सेम. इज इट राइट? तीनों रेजिस्टेंस में सेम होगा, तो मैं पहले करंट निकाल लेता हूं. और वो किसके समान होता है? सेम विथ व्हाट? सेम विथ द टोटल करंट. तो टोटल करंट अगर फाइंड करना है तो टोटल पोटेंशियल चाहिए और टोटल रेजिस्टेंस चाहिए. तो मेरा स्टेप यहां से शुरू हो रहा है. ट्राई टू अंडरस्टैंड, है ना? फिर से मैं बोल रहा हूं, देखो इसमें अगर इफ यू आर गोइंग टू फाइंड पोटेंशियल डिफरेंस, मतलब इन दोनों के बीच में कितना है, डिफरेंस क्या है, इन दोनों का क्या है, इन दोनों, तो पोटेंशियल डिफरेंस के लिए किसका? R1 का. तो फिर इसका वैल्यू चाहिए, बिकॉज ओम्स लॉ कहता है तीन वेरिएबल. भी चाहिए तो RI निकालो, I चाहिए तो RV निकालो. तो सिमिलरली तो मैंने सोच लिया कि मेरे को करंट चाहिए.
लेकिन फिर मैंने देखा कि तीनों सीरीज में ऐसे देखना है तुमको, पैरेलल होता तो तीनों पोटेंशियल पैरेलल में सेम होता है, बट इन सीरीज करंट इज ऑलवेज सेम। तो यहां जो करंट आएगा वो किसके सेम होता है, टोटल का। तो देखो मैंने क्या कह दिया, इज इट राइट, सिंस करंट इन सीरीज इज इक्वल इन ऑल रेसिस्टेंस, इज इट राइट। तो मैंने पहले ही तो करंट निकाला था, देखो V इक्वल टू आर आई, ये भी टोटल, ये भी टोटल, ये भी टोटल, ऑल आर टोटल। सो देखो I निकल गया 2 एम्पियर, अब ये करंट यहां भी 2 एम्पियर, यहां पे भी 2 एम्पियर, यहां पे भी 2 एम्पियर, इज इट क्लियर। सो फॉर दैट अब मेरा टारगेट है पोटेंशियल डिफरेंस इन आर वन, तो आर वन में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना, V इज इक्वल टू आर आई। तो देखो R हो गया 1, ये वाला है 1, और करंट हो गया 2, निकल गया 2 वोल्ट। पोटेंशियल डिफरेंस इन आर टू, इसमें निकालना है रेसिस्टेंस हो गया 2, करंट हो गया 2, निकल गया 4। इसी तरह से पोटेंशियल इन आर थ्री, 3 इंटू 2 6। नाउ वन मोर कॉन्सेप्ट यू गॉट इट, दैट इज अगर ऐसा है जितना भी तुम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो आंसर सही या नहीं है उसके लिए तुम क्या करोगे, तुमको पता है इन सीरीज में जितने भी पोटेंशियल ड्रॉप कर रहा है तीनों को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो टोटल पोटेंशियल के बराबर होता है, इज इट राइट। सो देख लो 6 4 10 2 12, और मेरा ये 12 है। थैंक यू डियर स्टूडेंट, प्लीज नोट क्वेश्चन नंबर 3.4। नाउ यू कैन सी राइट 3.4, फर्स्ट पैरा इज टू फाइंड द टोटल रेजिस्टेंस। वैसे सी पैरेलल में होने से हमको पता है, आई नो दैट इट्स 1/R1 प्लस 1/R2 एंड 1/R3। इन दिस वे आई गॉट द एलसीएम 20 एंड आफ्टर दैट इसको रिवर्स कर देंगे, दिस इज 19, सो इट्स आर इज इक्वल टू 20/19, आई गॉट इट रेजिस्टेंस राइट। अब बोल रहा है कि फाइंड द करेंट इन ईच रेजिस्टेंस, तो तुम सर्किट में चले जाओ, पहले करेंट चाहिए, फिर से वही क्वेश्चन, इफ यू नीड I, यू हैव टू फाइंड R एंड V। तो अब तुम सोचोगे कि यहाँ पे V कहाँ से आएगा, तो V देखो कुछ नहीं है, हमने एक कॉन्सेप्ट सीखा था कि पोटेंशियल इन पैरेलल सेम इन ऑल रेसिस्टेंस, तो जो भी टोटल पोटेंशियल होता है इसमें भी 20, इसमें भी 20, इसमें भी 20, बिकॉज दिस 20 का जो ये दो टर्मिनल है वो इस 5 का भी है, इस 4 का भी है और 2 का भी है, आई गॉट इट। तो फिर वही लिखा, देखो करेंट इन आर वन, तो आर वन मार्क इट एज आर वन, आर वन में देखो वी बाई 20/2 10, ये 20/4 5, इन द थर्ड 20/5 इक्वल टू 4, क्लियर इट इज। अब तुमको जज करना है कि वेदर योर आंसर इज राइट रॉन्ग, फिर से वही क्वेश्चन, इफ इन द सर्किट टोटल रेसिस्टेंस इज 20/19, टोटल पोटेंशियल इज 20, देन योर टोटल करेंट्स आर ऑलवेज ऐड, यहाँ पे करेंट सारा का सारा ऐड करके टोटल करेंट, सो मैं पहले टोटल करेंट देख लेता हूँ, टोटल करेंट इज व्हाट वी वाई आर, तो दिस इज ऑल्सो टोटल, तो टोटल पोटेंशियल इज 20 एंड टोटल रेसिस्टेंस इज 20/19, सो 19 इज माई टोटल करेंट। अब देखते हैं ऐड करके कि 19 आता है कि नहीं, सो इट्स 10 + 5 + 4, आई थिंक इट कम 19, सो योर आंसर इज राइट, थैंक यू। सो डियर स्टूडेंट, नाउ जस्ट सी हियर इन द 3.5 क्वेश्चन नंबर, राइट, द 3.5 का है तुम्हारा टेम्परेचर कोफिशियंट ऑफ रेसिस्टेंस, मींस आई एम टॉकिंग अबाउट द अल्फा, एज ऑलरेडी आई हैव डिस्कस इन द थ्योरी, राइट। वंस अगेन मैं डिस्कस कर लेता हूँ ये अल्फा का मीनिंग क्या होता है इसमें, तो वी नो दैट ग्राफिकली हमने रिप्रेजेंट किया था, इफ इट इज रेसिस्टेंस एंड इफ इट इज टेम्परेचर, देन वी नो दैट स्टार्टिंग रेसिस्टेंस को मैंने आर नॉट बोला है, मे बी एनीथिंग, एंड इट विल बी राइज स्लोली एंड स्लोली, क्योंकि रेजिस्टेंस हमेशा इंक्रीज होगा टेम्परेचर बढ़ने से, दिस इज फिक्स्ड एंड आई नो दैट, इज इट राइट, ओके। सो व्हेन द रेजिस्टेंस विल इंक्रीज व्हेन द टेम्परेचर इज इंक्रीजेस, सो अल्फा मीन्स एक डिग्री में तुम्हारा रेसिस्टेंस कितना इंक्रीज होता है, दिस इज नोन एज टेम्परेचर कोफिशियंट ऑफ रेसिस्टेंस, क्लियर। सो दिस इज अ कॉन्स्टेंट वैल्यू विच इज गिवन, ये गिवन है, इनिशियल भी दिया हुआ है 100 में, राइट। सो एट 100 ओम, इज इट राइट, एट 100 ओम विच इज एट 27 डिग्री सेल्सियस, इट इज गिवन इन द क्वेश्चन, इज इट राइट 3.5, शायद क्वेश्चन नहीं दिया, मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ तुम लोगों, इज इट राइट इन द 3.5, एंड हियर आर टी दैट इज विच इज आफ्टर टी डिग्री, ये टी डिग्री में ये पहुंच गया रेजिस्टेंस तुम्हारा आर टी, इज इट राइट, which is 107, so they have asked what is that T degree, so for that we always use this formula,
आर टी जहां इंक्रीज हो गया माइनस आर नॉट हो गया चेंज इन रेजिस्टेंस, और यहां पे आएगा ओरिजिनल जो स्टार्टिंग है तुम्हारा इनटू अल्फा एंड दिस इज कॉल्ड राइज इन टेम्परेचर। तो डेल्टी मैंने लिखा यहाँ पे, बाद में इसको एक्सप्लेन करते हैं। सो नाउ लेट मी पुट आर टी क्या है 107, आर नॉट इज 100, आर नॉट इज अगेन 100 एंड अल्फा वैल्यू इज 1.7 और टी माइनस 27, 27 इज द इनिशियल, ये इनिशियल है तुम्हारा 27 एंड टी इज आई डोंट नो, टी को फाइंड करना है। तो इसको कहते हैं राइज इन टेम्परेचर, डेल्टी इज द राइज इन टेम्परेचर। इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। तो देखो 17 आ गया, तो 17 इससे कैंसिल भी हो जा रहा है तुम्हारा, इज इट क्लियर? सो हियर आई गॉट इट, दिस इज 4, यू नो हाउ टू कैलकुलेट, 10^4 मतलब एक कैंसिल, तो 1000 हो गया और ये प्लस हो गया 27, सो 1027 डिग्री सेल्सियस व्हेन यू रीच देन ओनली इट बिकम 117 डिग्री सेल्सियस, इज इट क्लियर? एंड नाउ नोट द क्वेश्चन, इज इट राइट? Dear student, please note the question 3.5 and 3.6. Note 3.5 and 3.6 both, because 3.5 to abhi bhi diya and 3.6 you have to do it. Please note it. So dear student, there is nothing to explain. It's very simple. Length is given, area is given, resistance is given and resistivity is asking. Toh kaun sa formula aega? Wahi resistance wala? R is equal to rho L by A. Is it right? So use it, rho ke ek side mein rakho, yeah, I think you will get your answer. Is it right? There is nothing to give. Is it clear? Thank you. Dear student, please note the question number 3.7. Now you can see in the question number 3.7, right? Ye bhi bahut aasan hai. It is similar as 3.5. Is it right? So here R0 is given, RT is given, R0 at the T0, RT at the capital TT, temperature at the T degree, 100 is they are given. So हमारे पास तो एक ही equation है, तुमको पता है RT minus R naught, R naught alpha T, T minus T naught. You need alpha, so alpha को रखो, बाकी इधर लेके आया इसमें. As usual we place the value, I think here it will be 72.5 because 100 minus 27.5 is equal to 72.5 and when I place here 72.5 I will get this answer 0.0039408, इतना जरूरत नहीं है, if you find दो decimal places में निकाल लो, this is your answer and it is always per degree Celsius alpha value, is it right? Yes. Dear student, please note the question number 3.8. Dear student, please note this is part, upper part is also the 3.8 part. You can see in the 3.8, it is 3.8, sorry. In the 3.8, you know, here R0 and RT is not given, but you have to find. तो एक बैटरी में मैंने, right, एक बैटरी से मैंने कनेक्ट किया है, is it right? और एक रेजिस्टेंस के साथ, और रेजिस्टेंस का वैल्यू नहीं है, but the current उसमें पास कर रहा है तुम्हारा 3.2. So definitely उससे रेजिस्टेंस मिल जाएगा, और वो करंट पहुंच गया तुम्हारा 28 में, तो यानी कि दूसरा रेजिस्टेंस, दैट इज कुछ देर के बाद करंट जब बढ़ता है तो क्या होता है, टेम्परेचर राइज, सो दैट मीन्स दैट इज आर टी विच आई डोंट नो, बट आर सॉरी टी नॉट इज इक्वल टू 27 डिग्री सेल्सियस, इज इट राइट? नाउ अल्फा इज गिवन, सो एज यूजुअल द फॉर्मूला इज आर टी माइनस आर नॉट अल्फा दिस, सो इन प्लेस ऑफ आर टी आई पुट हियर आर नॉट भी डाल दिया मैंने इसमें, राइट माइनस लेके मैंने इसमें कॉमन कर दिया, डोंट कैलकुलेट हियर बिकॉज यू हैव टू टेक, देखो कॉमन में ये दोनों कैंसिल भी हो गया, इन दिस वे हियर मैंने इसका डेसिमल निकाल दिया, इज इट राइट? वेयर मे बी इन योर सम अदर आंसर्स मे बी उन लोग ने डेसिमल 0.03 की जगह 4 ले लिया हो, ऐसा भी लेते हैं इन लोग, इज इट राइट? बट इफ आई टेक इन दिस 3 डेसिमल प्लेसेस देन दिस विल बी द योर आंसर, इज इट राइट? अदरवाइज योर आंसर मे बी लिटिल वेरी इफ यू टेक इन द 2 डेसिमल प्लेसेस, होता है वेरिएशन इज देयर, क्लियर? बट द आंसर्स आर सेम, सो योर टी टी विल बी फाइन। तो इसमें कॉन्सेप्ट कुछ नहीं है, आर नॉट विच इज नॉट गिवन बट अ बैटरी इज गिवन एंड करंट फ्लो ऑन इट इज गिवन, 32 जब करंट सॉरी 3.2 करंट में जब था तो रेजिस्टेंस इनिशियल और थोड़ा सा करंट इसमें क्या हो रहा है 2.8 में पहुंच गया, तो फिर तुम्हारा यस याद रखना है करंट अगर डिक्रीज होगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, दैट्स व्हाई द करंट इज डिक्रीजेस एंड द रेजिस्टेंस इज इंक्रीजेस, सो आई हैव रिटन हियर आरटी एंड एज यूजुअल बाय यूजिंग द फॉर्मूला आई गॉट द आंसर, थैंक यू।